हेलो स्टूडेंट्स, आज हम नेक्स्ट पोएम करेंगे द वॉइस ऑफ द रेन। ये पोएम वाल्ट विटमैन ने लिखी है। देखिए, ब्रीफ इंट्रोडक्शन टू द पोएम। इन दिस पोएम द पोएट गिव्स एन इमेजिनेटिव डिस्क्रिप्शन ऑफ हिज इनकाउंटर विद द रेन। इस पोएम के अंदर कवि वर्षा के साथ अपनी जो काल्पनिक मुलाकात है उसका वर्णन करता है। द रेन वॉज फॉलिंग इन ए सॉफ्ट शावर। वर्षा कोमल बौछार के रूप में धरती पर गिर रही थी। द पोइट आस्क्स द शावर हु ही इज़। कवि ने पूछा बारिश की बूंदों से कि वो कौन है। द शावर रिप्लाइज इन द वॉइस ऑफ द रेन। और उन बारिश की बूंदों ने उत्तर दिया अपनी आवाज़ के अंदर। तो मतलब वो वर्षा की आवाज़ में उसको उत्तर देती है। द शावर कॉल्स इटसेल्फ द पोएम ऑफ अर्थ। बारिश की बूंदें कहती हैं कि वो धरती की कविता है। इट सेज दैट इट कीप्स राइजिंग फॉर एवर आउट ऑफ द लैंड एंड द बॉटमलेस सी। वो कहती है कि वो निरंतर ज़मीन से और अथाह सागर में से पैदा होती रहती है। इट राइजेस अनसीन टुवर्ड्स हेवन। ये एक अस्पष्ट सा रूप धारण करती है और जैसे कि इट राइजेस अनसीन टुवर्ड्स हेवन, अनंत आकाश की ओर यानी कि स्वर्ग की ओर चली जाती है। देयर इट टेक्स ए वेग फ्रॉम। और वहाँ पे ये एक अस्पष्ट रूप धारण करती है। इट चेंजेस ओनली इन इट्स शेप्स। ये वहाँ पर अपना ही रूप बदलती रहती है। इन इट्स एसेंस, पूरे सार में, इट रिमेन्स द सेम। कहने का मतलब ये है कि इसका जो रूप है वो हमेशा एक जैसा रहता है। देन इट कम्स डाउन, फिर ये धरती पर आती है। एंड बाथ्स एवरीथिंग ऑन दिस अर्थ। और धरती पे ये बारिश की बूंदों के रूप में गिरती है तो धरती की प्रत्येक चीज़ को नहला देती है। इट गिव्स बैक लाइफ टू द अर्थ। ये धरती को उसका जीवन वापस सौंप देती है। विच इज़ इट्स बर्थ प्लेस, जो इसका जन्म स्थान होता है। विदाउट इट, इसके बिना, द सीड्स वुड हैव रिमेन्ड मेयर सीड्स। अगर बारिश ना हो तो जो बीज होते हैं वो ऐसे के ऐसे ही पड़े रहते, वो उगते ही नहीं। दे वुड हैव रिमेन्ड अनबोर्न अनस्प्राउटेड। फिर ये बिना उगे ही रह जाते। अनस्प्राउटेड यानी कि वो बिना अंकुरित हुए ही रह जाते। द रेन सेज दैट इट प्योरीफाइज द अर्थ। बारिश कहती है कि ये धरती को शुद्ध कर देती है, स्वच्छ कर देती है। एंड मेक्स इट ब्यूटीफुल ओवर एंड ओवर अगेन। और इस तरह से ये धरती को पहले से भी ज़्यादा सुंदर बना देती है। नेक्स्ट पैरा है द पोइट कंपेयर्स द रेन टू ए सॉन्ग। पोइट बारिश को एक सॉन्ग से कंपेयर करता है, तुलना गीत के साथ करता है बारिश की। ए सॉन्ग राइजेस फ्रॉम द हार्ट ऑफ ए पोइट। एक ऐसा गीत जो पोइट के दिल से जन्म लेता है। द पोइट शावर्स इट्स स्ट्रेन्स ऑन द अर्थ। कवि उस गीत के सुरों की बौछार धरती के ऊपर करता है अपने गीत के रूप में। इट डज नॉट मैटर टू हिम। इस बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता वेदर एनीवन पेज हीड टू इट और नॉट, कि कवि के दिल से, कवि के हृदय से जो गीत पैदा हुआ जब वो गीत गा रहा था, तो कवि को इस बात से ज़रा भी फर्क नहीं पड़ता कि इस गीत पर कोई ध्यान दे रहा है या नहीं दे रहा है। आफ्टर द पोइट हैज संग हिज सॉन्ग, जैसे ही पोइट ने अपना ये गाना ख़त्म किया, इट सेटल्स बैक इनटू हिज हार्ट। तो ये जो गीत था ये वापस उसके दिल में आकर समा जाता है। विच इज़ इट्स बर्थ प्लेस, जो इसका जन्म स्थान है। द सॉन्ग कीप्स राइजिंग अगेन एंड अगेन फ्रॉम देयर। यही गीत उसके दिल से बार बार पैदा होता रहता है, मतलब कि गूंजता रहता है उसके मन में। एंड कीप्स द पोइट्स हार्ट प्योर एंड ब्यूटीफुल। और इस तरह से ये जो गीत है वो कवि के दिल को प्रसन्न और पवित्र बना देता है। ओके स्टूडेंट्स, ये पोएम का मेन थीम था। आई होप आपको समझ आ गया होगा। थैंक यू।